अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि सब दोस्त खैर व आफियत से होंगे। आज हम बात करेंगे सी विन सिरप किस लिए इस्तेमाल किया जाता है, इसके फ़ायदे क्या हैं और इसके बेहतरीन नताइज और इसका दुरुस्त तरीका इस्तेमाल क्या है और कौन से पेशेंट में हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम मुकम्मल रिव्यू करेंगे। तो जिन दोस्तों ने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी वीडियो बर वक्त मिलती रहे। तो नाज़रीन चलते हैं अब हम अपने टॉपिक की तरफ। सी विन बेसिकली एक कफ सिरप है, यानी आप खुश्क खांसी में भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और बलगमी खांसी में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है, हर्बाइटिक सिरप है, यानी हर्बल फार्मा है, यानी ब्लेस्को फार्मा जो इसको प्रिपेयर कर रही है। हर्बल सिरप है, यानी नेचुरल इंग्रेडिएंट, नेचुरल इंग्रेडिएंट इसके अंदर ऐड किया गया है। खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप है। बच्चों में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और बड़ों में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जिनको बलगमी खांसी है या सांस लेने में दुश्वारी हो रही है, खांसी एकदम दमकशी की सूरत अख्तियार कर लेती है कि खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है, गले के अंदर एलर्जी हो रही है या गले में पेन है और खांसी के काफ़ी सारे सिरप यूज़ कर लिए हैं, लेकिन खांसी के सिरप यूज़ करने से भी खांसी रिकवर नहीं हो रही, तो उसके लिए नाज़रीन मैं आपको रिकमेंड करूँगा सी विन एक बार इस्तेमाल कीजिए। बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है, 120 ml में सिरप है और जो ब्लेस्को फार्मा है इसको वो प्रिपेयर कर रही है और फार्म 7 से रजिस्टर्ड है। तो इसका इस्तेमाल करें जिनको ये प्रॉब्लम है, चेस्ट इन्फेक्शन है, नमोनिया टाइप हो रहा है। काफ़ी सिरप इस्तेमाल कर रही हैं, काफ़ी महंगे इस्तेमाल कर लिए हैं, लेकिन खांसी रुकने का नाम नहीं ले रही। तो इसको नाज़रीन तरीका इसका इस्तेमाल ये है, बच्चों में 1-1 चम्मच आप सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करवा सकते हैं और बड़ों में आप इसको 2-2 चम्मच सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कर सकते हैं और नीम गर्म पानी में आप इसका इस्तेमाल करवाइएगा। बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है, आप इसका इस्तेमाल करें। पाकिस्तान में आपको हर फार्मेसी से इजीली अवेलेबल है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहुत इसके अच्छे नताइज हैं। जिनको गले में बार बार खांसी है, रात को खांसी सोने नहीं दे रही, तो गले में काफ़ी थ्रोट इन्फेक्शन है, तो उसके लिए आप इसको इस्तेमाल कर लें। बहुत ही इसके अच्छे नताइज हैं। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना ख़याल रखिएगा, घर वालों का ख़याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मैं इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह ने के बाद।